बच्चे बहुत दिनों से कह रहे थे कि मम्मा ऑरेंज वाली आइसक्रीम बनाओ ना घर पर, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे बनाया जाए। इसे बनाने के लिए मैंने ऑरेंज फ्लेवर का रसना वाला सैशे ले लिया, जो 10 रुपए का आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगा। इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें 2.5 गिलास से थोड़ा कम पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद आइसक्रीम मोल्ड में डालकर ओवरनाइट के लिए रख देंगे। अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बची हुई ड्रिंक को बर्फ डाल करके सर्व करेंगे। 10 रुपए की रसना की सैशे से आप ढेर सारे पॉप्सिकल बना करके तैयार कर सकते हैं। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।